एक समय की बात है जब एक 100 फीट की पाकिस्तानी लड़की दिल्ली आती है और इंडिया गेट पर अपना कब्जा कर लेती है। सभी लोग डर से इधर उधर भागने लगते हैं और वह पूरे शहर को तबाह करने लगती है। जब इंडियन पुलिस उसे रोकने आती है तो वह उन्हें भी पकड़कर ऊपर फेंक देती है। तभी 100 फीट की भारतीय लड़की वहां आती है। दोनों के बीच एक भयानक युद्ध शुरू होता है। धरती हिलने लगती है, आसमान गूंजने लगता है। आखिरकार पाकिस्तानी लड़की हार जाती है और भारतीय लड़की से माफी मांगती है। फिर वह अपने देश वापस लौट जाती है। इस महान भारतीय लड़की के लिए लाइक और सब्सक्राइब नहीं करोगे?